2022 का सैलाब आया, अरबों डॉलरों की इमदाद आई, लेकिन अवाम तक ना पहुंची। असद कैसर का बड़ा इल्जाम। वर्ल्ड बैंक ने मौसमियाती रडार के लिए फंडिंग दी, रडार आज तक नहीं लगे। 3 साल गुजर गए, टेंडर का प्रोसेस मुकम्मल ना हो सका। नतीजा अवाम को बरवक्त वार्निंग ना मिली। जानी और माली नुकसान सब हुकूमत की गफलत है। अरबों डॉलरों की इमदाद मगर मुस्तकीन खाली हाथ। सवाल ये है कि पैसा कहाँ गया? ये इमदाद अवाम की थी या हुक्मरानों की जेबों की? सैलाब ने घर बहाए, हुक्मरानों ने उम्मीदें बहा दी। मजीद अपडेट्स के लिए फॉलो करें।